नाजरीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम तुंदिस खिदमत मज बेक लट हाजिर नाजरीन मोहतरम तुम पै तोतान ज़रूरी अपडेट वातान वेदरुक हर विज वेदरुक अपडेट तोतान वातान वनकन लाइन पे डॉक्टर सोनम लोटस वो इन वाले दोहन खतर क्या वेदर अपडेट आ फिर भी खुदायस तान चाहे रूद पे या ताफ आ यह सोरे खुदायस तान खुदाय सनो इशारा और कह गसान फिर भी आज टेक्नोलॉजी वो वो डॉक्टर सोनम लोटस सो कत इन वाले दोहन खतर क्या मौसमुक अपडेट आ। हेलो सोनम जी वेलकम करते हैं साउथ सिटी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से। हाँ बोलिए, सोशल मीडिया क्या हाल है, ठीक हो? आप ठीक जनाब हो? जी जी। हाँ सोनम जी, आने वाले दिन के लिए क्या अपडेट है? अगर कल की बात करें, कल काफी तेज हवाएं थे, ग्रोवर्स को कई कई जगहों पे नुकसान भी हुआ है सेब का, क्योंकि कई जगहों पे है भी तेज हवाएं थी। तो आने वाले दिनों के लिए सर क्या अपडेट है? आमतौर पर भैया आने वाले दिनों में मौसम ठीक के रहने का इम्कान है। जी। तो हाँ, सुबह शाम थोड़ा बारिश का चांसेस तो है, करके अर्ली मॉर्निंग में थोड़ा तेज बारिश भी हो सकता है, खुसूसन जम्मू से लेके चिनाब रीजन में, जी जी। चिनाब बनिहाल रियासी साइड में हेवी रेनफॉल भी चांसेस है कल अर्ली मॉर्निंग। बाकी अदर देन ऐसा कुछ है नहीं। तो मौसम आमतौर पर ठीक है, कल से लेके 11 तारीख तक तो आमतौर पर मौसम ठीक है, लेकिन 12-13 को फिर एक अच्छा से बारिश होने का इम्कान है। अभी की सबसे यही कि 20-20 दिन बारिश हो सकता है, लेकिन ओवरऑल जो नॉर्मल ही रहने का इम्कान है। जी जी जी। चलो सर, शुक्रिया। थैंक यू सर, थैंक यू। शुक्रिया, थैंक यू।